हाय एवरीवन, मैं आपका दोस्त साहिल स्वागत करता हूं अपने चैनल पे। आज तीसरा दिन है और मेरी तीसरी अनबॉक्सिंग है Oppo K3। तो जी हाँ, मेरे पास आ गया है Oppo K3। बहुत बढ़िया फोन लगा। 16,000 रुपये कॉस्ट है। 6GB 64GB वेरिएंट की, 8GB 128GB की कॉस्ट है 19,000 रुपये। कल पहली सेल थी तो मुझे 1,000 रुपये का डिस्काउंट मिला, तो मुझे ये कॉस्ट हुआ है 15,000 रुपये। तो ये फोन 3 फोनों का मिक्सचर लगा मुझे। लुक्स वाइज ये Oppo Reno की तरह है। पॉपअप कैमरा दिया है इन्होंने Realme X की तरह, और काफी स्पेसिफिकेशन इसकी Realme 3 Pro की तरह है। जैसे स्नैपड्रैगन 710, कैमरा इसमें 16 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल जैसे Realme 3 Pro में है। तो फोन बढ़िया लगा मुझे। इंडिया में भी अगर इस प्राइस में आता है तो बढ़िया है। एमोलेड डिस्प्ले है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है। लुक्स बहुत बढ़िया लगी फोन की। बाकी मैं फ्यूचर में कैमरा कंपैरिजन करूंगा और अदर कंपैरिजन करूंगा, देखूंगा कितना बढ़िया फोन है। तो आज करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग, देखेंगे इसमें क्या है खास। वीडियो बढ़िया लगी तो लाइक जरूर कीजिए, न्यू है चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए। मैं ऐसे ही न्यू फोन्स की अनबॉक्सिंग लाता रहूंगा और आप अपना प्यार बरकरार रखिए। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो Oppo K3। तो ये रहा बॉक्स Oppo K3। K1 के बाद K2 तो आया नहीं, सीधा K3 लाए हैं। तो ये कॉस्ट हुआ है मुझे, आप देख सकते हैं 1599, मगर मुझे कॉस्ट हुआ 1499, मतलब 15,000 रुपये का कॉस्ट हुआ। 1,000 रुपये का डिस्काउंट मिला। काफ़ी लुक सिमिलर है Oppo Reno के बॉक्स की तरह। रेक्टेंगुलर शेप में लंबा सा फ़ोन डब्बा दिया है इन्होंने। तो खोलते हैं बॉक्स को और देखते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या मिलेगा। मेरा वेरिएंट है 6GB रैम के साथ 64GB स्टोरेज। तो ये हमने निकाला बॉक्स। तो पहले मिलेगा एक Oppo का छोटा सा स्लाइडर पैम्फलेट टाइप, जिसमें हमें मिलेंगे इंस्ट्रक्शन मैनुअल और वारंटी कार्ड, जो होंगे चाइनीज़ में। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करने का, आगे चलने का। तो ये रहा हमारा फ़ोन। 191 ग्राम का फ़ोन है Realme X की तरह। तो जो चार्जर दिया है वो है वूक 3.0 टेक्नोलॉजी के साथ 20 वोल्ट का, जैसे आप देख सकते हैं, टाइप सी के साथ। तो कवर काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिया है इन्होंने यहाँ पर, काफ़ी सिमिलर है Realme X की तरह। बढ़िया लगा मुझे, काफ़ी अच्छी ग्रिप है कवर की। और टाइप सी चार्जिंग केबल, और यहाँ मिलेगा सिम इजेक्टर 2। तो निकालते हैं फ़ोन को और देखते हैं इसमें क्या क्या है खास। तो मुझे इस फ़ोन की लुक काफ़ी सिमिलर लगी Oppo Reno की तरह। आप जैसे देख सकते हैं बहुत ही प्रीमियम लुक है। Oppo लिखा है और डुअल कैमरा है फ्लैश के साथ। ये है मेरा Oppo Reno। दोनों कलर्स अवेलेबल थे इसमें Oppo K3 में भी, इसलिए मैंने ग्रीन लिया क्योंकि पर्पल मेरे पास पहले ही था Reno। तो बहुत सिमिलर है लुक्स की। हल्का सा कैमरे का डिज़ाइन डिफरेंट है, मगर काफ़ी सिमिलर लुक है, आप देख सकते हैं। बाकी ग्लास बॉडी दी है इन्होंने यहाँ पर। Realme X का देखा जाए, Realme में प्लास्टिक बॉडी है, इसमें ग्लास बॉडी है। तो कैमरे की लुक थोड़ी डिफरेंट है, मगर काफ़ी सिमिलर लग रहे हैं, आप कह सकते हैं। पॉपअप कैमरा दोनों का सेम है। तो एक बार देख लेते हैं फ़ोन में हमें क्या क्या मिलेगा। ऊपर मिलेगा नॉइज़ कैंसलेशन विद पॉपअप कैमरा, यहाँ सिम ट्रे और पावर ऑन बटन। सिम ट्रे दिखा देता हूँ। तो इसमें आपको मेमोरी कार्ड की ऑप्शन नहीं मिलेगी, 2 नैनो सिम कार्ड ही यूज़ कर सकते हो। तो अगर दे देते हाइब्रिड सिम स्लॉट या डेडिकेटेड तो बढ़िया रहता। बॉटम में माइक, स्पीकर, टाइप सी चार्जिंग पोर्ट, 3.5 ऑडियो जैक, जो बढ़िया लगा मुझे, और यहाँ वॉल्यूम की। तो करते हैं फ़ोन को ऑन। फुल डिस्प्ले फ़ोन है, नो नॉच, नो पंच होल, जो मुझे सबसे बढ़िया लगता है, क्योंकि गेमिंग करते हुए बहुत बढ़िया आती है स्क्रीन। कुछ वीडियोस देखते हुए बहुत बढ़िया आती है। तो 6.5 इंच की स्क्रीन है, 191 ग्राम का फ़ोन है। एमोलेड डिस्प्ले दी है, 1080x2340 का स्क्रीन रेजोल्यूशन, 19.5:9 स्क्रीन रेशो। लैंग्वेजेस Oppo बहुत ज़्यादा देता है, आप इसे देख सकते हैं। इंग्लिश, फिलिपिनो, फ्रांसीस, इंडोनेशिया, हिंदी, नेपाली और काफ़ी कुछ। तो हम चूज़ करेंगे इंग्लिश और करते हैं फ़ोन का सेटअप। तो इस फ़ोन में मिलेगा आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर, एमोलेड डिस्प्ले है, जो मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। 16,000 के फ़ोन में ये फीचर्स बढ़िया लगते हैं।
तो इस फ़ोन में OS है कलर OS 6 जो ओप्पो का है। तो यहाँ हमारा फ़ोन हो गया है स्टार्ट, सेटअप हो गया है कंप्लीट। तो काफ़ी बढ़िया है, फुल स्क्रीन। तो अबाउट फ़ोन के बारे में पढ़ लेते हैं एक बार। तो एंड्रॉयड पाए दिया है एंड्रॉयड वर्जन 9, स्नैपड्रैगन 710, एंड्रीनो 616, रैम 6 GB, मेरी स्टोरेज है 46 GB। तो अवेलेबल हैगी 64 में से सिर्फ 46, काफ़ी कम है। तो कैमरे की बात करते हैं, 16 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का रियर कैमरा है, f1.8 एपर्चर, और 2 मेगापिक्सल का कैमरा ने निराश किया है, डेप्थ सेंसर है f2.4 एपर्चर। फ्रंट कैमरा है मोनट्राइज पॉपअप कैमरा 16 मेगापिक्सल का f2.0 के साथ। तो ओप्पो के कैमरेज वैसे काफ़ी बढ़िया होते हैं। मेरे को ज़्यादा टाइम नहीं मिला क्लिक्स लेने का, तो बस मैंने यहीं पर आपको क्लिक्स दिखा देता हूँ। कैमरा रिव्यू लाऊंगा, कंपेयर करूँगा Realme X और Redmi Note 7 के साथ, तब देखेंगे कितना बढ़िया कैमरा है। मगर कैमरा मुझे इतना पसंद नहीं आया 16 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का। हम 4K में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं इसमें, और आपको नाइट मोड, पैनो, एक्सपर्ट, टाइम लैप्स, स्लो मोशन में भी बताया नहीं है FPS कितने में ये रिकॉर्ड करेगा। तो फ्रंट कैमरे की अब बात करते हैं। तो ये आया हमारा पॉपअप कैमरा। तो ये सबसे प्यारा है इसका, 16,000 में मोनट्राइज पॉपअप कैमरा है। Realme X में भी है, मगर Realme X का सबसे बढ़िया मुझे लगा उसका कैमरा बहुत अच्छा है। 48 मेगापिक्सल का कैमरा दे रहे हैं रियर में, इसका सिर्फ 16 मेगापिक्सल, और डेप्थ सेंसर सिर्फ 5 मेगापिक्सल देते तो ज़्यादा बढ़िया। तो ये एक काफ़ी लोगों के लास्ट वीडियो में मुझे कमेंट आए थे कि अगर ये फॉल डाउन होगा तो कैमरा अंदर जाएगा या नहीं। तो मैंने इसमें वीडियो में दिखाया है। Realme में भी ये ऑप्शन है, अगर आपका फ़ोन गिरता है तो ऑटोमेटिकली कैमरा अंदर चले जाएगा। तो ये बढ़िया चीज़ है। मैनुअल स्लाइडर से ही मुझे ये चीज़ ज़्यादा बढ़िया लगी। मैंने ओप्पो फाइंड एक्स में सबसे पहले यूज़ की थी, जो मुझे बढ़िया लगी। फ्रंट में आपको इन डिस्प्ले फ्लैश भी मिलेगी, ये भी एक अच्छा फीचर है। तो अब ट्राई करते हैं इसका Antutu स्कोर। तो स्नैपड्रैगन 710 10nm का चिपसेट है, तो नियर अबाउट 1.5 लाख के पास होना चाहिए स्कोर। तो देखते हैं क्या स्कोर आता है। तो अब देख सकते हैं इसकी डिस्प्ले क्वालिटी। तो डिस्प्ले क्वालिटी बहुत बढ़िया लग रही है, कलर्स बहुत अच्छे आ रहे हैं। फुल डिस्प्ले है, आप देख सकते हैं, जैसे नो नॉच, नो पंच होल नॉच, और एमोलेड डिस्प्ले दी है। तो बहुत ही बढ़िया कलर्स लगे मुझे, बहुत बढ़िया लगा इसका। अगर बस थोड़ा कैमरा बढ़िया कर देते तो फिर फ़ोन बहुत ही बढ़िया होता। इस फ़ोन के इंडिया आने के चांसेस जून के लास्ट वीक में हैं, बाकी देखते हैं कब तक आएगा इंडिया में। लेट भी हो सकता है, वैसे KA1 काफ़ी लेट आया था इंडिया में, मगर होपफुली जल्दी लाएं तो बढ़िया रहता है। लेट फ़ोन का मज़ा नहीं आता। तो देखते हैं क्या स्कोर है इस फ़ोन का Antutu। तो स्कोर आया है 1,54,890। तो स्कोर ठीक ठाक ही है स्नैपड्रैगन 710। तो फीचर देख लेते हैं। एंड्रॉयड 9, एंड्रीनो 616, 1080x2340 का स्क्रीन रेजोल्यूशन, 16 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, पिक्सल डेंसिटी 390 ppi, फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल, बैटरी है 3765, और NFC ये सपोर्ट नहीं करता। अब ट्राई करते हैं Geekbench 4, ट्राई करते हैं रन CPU बेंचमार्क। तो सिंगल कोर का स्कोर आया है 1505, मल्टी कोर का आया है 5624। अब ट्राई करते हैं कंप्यूटर। मैं ट्राई करता हूँ वीडियो में सब कुछ दिखा दूँ, इसलिए मेरी वीडियो काफ़ी बड़ी होती है। तो इसका बड़ा बढ़िया स्कोर है 6666। तो अब देखते हैं इसके स्पीकर की क्वालिटी। लास्ट वीडियो में मैं दिखा नहीं पाया, तो काफ़ी लोगों के कमेंट आए थे। तो सुनते हैं इसके स्पीकर की क्वालिटी। तो स्पीकर क्वालिटी काफ़ी बढ़िया लगी। अब देखते हैं टिकटॉक की कुछ वीडियोस, कितना बढ़िया आती है स्क्रीन डिस्प्ले। तो फुल डिस्प्ले का ये बेनिफिट है आपको, आप वीडियोस ज़्यादा देखना पसंद करते हैं तो पूरा फुल व्यू आता है, जो मुझे सबसे बढ़िया लगता है। और एमोलेड डिस्प्ले है तो इसकी बढ़िया ही होगी।
तो लास्ट में ट्राई करते हैं पबजी का गेम प्ले। लास्ट टाइम मैंने किया नहीं तो काफ़ी लोगों के कमेंट आए थे कि पबजी का छोटा सा गेम प्ले तो डालना चाहिए। तो मैं चाइना में रहता हूँ तो मैं चाइनीज़ वेरिएंट का गेम प्ले दिखाऊंगा आपको। तो सबसे पहले देखते हैं इसके ग्राफिक्स। तो स्नैपड्रैगन 710 है तो HDR में मुश्किल ही है, आप जैसे देख सकते हैं हम HD में खेल सकते हैं। तो एक छोटा सा गेम प्ले दिखाऊंगा आपको और देखेंगे फ़ोन लैग करता है या नहीं। तो चाइनीज़ वर्जन में एक 4x4 का डेथ मैच नया अपडेट में आया था, तो आज वो ट्राई करते हैं और देखते हैं इस फ़ोन की परफॉर्मेंस कैसी है। तो सबसे बढ़िया जो मुझे इस फ़ोन में लगा फुल डिस्प्ले। तो गेमिंग के लिए मुझे ये बहुत पसंद आते हैं जो फुल डिस्प्ले फ़ोन होते हैं। तो इस मैच में आपको एक छोटा सा एरिया मिलेगा डेथ मैच की तरह, और जिसमें आप 4 बंदे आपकी टीम के होंगे, 4 बंदे दूसरी टीम के होंगे। तो जिसको 40 किल पहले मिल जाएगी जिस टीम को, वो टीम विनर होगी। जैसे हम कॉल ऑफ ड्यूटी में मोस्टली खेलते हैं डेथ मैचेस। तो मैंने गन ली है M762 और एक ले लेंगे हम M416। कहाँ है भाई M416? तो शुरू हो गया है मैच, देखते हैं परफॉर्मेंस इस फ़ोन की। आप देख सकते हैं डिस्प्ले कितनी बढ़िया लग रही है। थोड़ा मुझे खेलने में मुश्किल होगी क्योंकि मैं कंट्रोलर्स यूज़ नहीं कर रहा, मैं L1 और R1 कंट्रोलर्स के साथ फायर करता हूँ, मगर ठीक है छोटा सा गेम प्ले दिखाऊंगा आपको। तो यहाँ मुझे मेरी पहली किल मिल चुकी है और फ़ोन की डिस्प्ले बहुत बढ़िया है, एमोलेड, और स्मूथ चल रहा है। तो हमारी टीम को 5 किल्स मिल चुके हैं, उनको 1 किल ही मिली है। टाइम पास के लिए मैच काफ़ी बढ़िया लगा मुझे। अरे एक और किल मिली, भगो भगो भगो। और इसमें आपको कोई मेडिसिन नहीं मिलती, मगर आप कुछ देर बाद अपने आप ही आप रिवाइव हो जाते हैं। आप देख सकते हैं मेरी पावर पूरी हो गई। तो 3 किल मिल चुकी हैं। तो परफॉर्मेंस फ़ोन की बढ़िया जा रही है। मैं आपको एक फुल गेम प्ले दिखाऊंगा कुछ गेम्स के साथ, तब देखेंगे कि इसकी बैटरी ड्रेन कितनी होती है और क्या ये हीटेड अप होता है और लैग करता है फ़ोन या नहीं। तो जल्दी ही इसका गेम प्ले वीडियो लाऊंगा और देखेंगे कितनी बढ़िया परफॉर्मेंस होती है। तो आज मैंने बैटरी ड्रेनेज टेस्ट कर दिया है Realme X, Redmi Note 7 Pro, Vivo IQ और Samsung A60 का। तो उसकी वीडियो कल या परसों में आ जाएगी, एडिटिंग रहेगी, ये काफ़ी बड़ी वीडियो है। तो यहाँ हमारे 40 किल पूरे हो चुके हैं और हम ये मैच जीत चुके हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। बढ़िया लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए, कुछ जानना चाहते हैं इस फ़ोन के बारे में तो कमेंट कीजिए, और न्यू है चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपको ऐसे ही न्यू फ़ोन्स की अनबॉक्सिंग और रिव्यूज़ देता रहूँगा, और अपना प्यार बरकरार रखिए मेरे चैनल पे। तो मिलते हैं अगली बार कोई नई कंपैरिजन या रिव्यू के साथ। तो आज के लिए बस इतना ही।